मेरा नाम मनवीर सिंह सिद्धू पिंड दौर जिला मोगा तो बिलोंग करता हाँ। मैं 2018 ਵਿੱਚ डिप्लोमा ਮਕੈਨੀਕਲ ਵਿੱਚ ਪਾਸ ਆਊਟ ਕੀਤਾ ਹੈ। मैं लंबे समय तो खेती करता आ रहा हाँ, पर मेरा सुपना भी सी कनेडा जाने का। मैं काफ़ी कंसलटेंट को विजिट किया, बट उन्होंने मैंने रिकमेंड आयल्स लिए किया। आयल्स मेरे लिए थोड़ा डिफिकल्ट सी, तो मेरे फ्रेंड ने सजेस्ट किया कि तू प्रोएक्टिव इमीग्रेशन को जाके एक बार विजिट कर। तो मैं इन्होंने को विजिट किया, तो इन्होंने मैंने फॉरन वर्क परमिट लिए सजेस्ट किया। तो मैं थोड़े टाइम इन्होंने मेरी फाइल अप्लाई कर दी, तो मेरा महीने के वीज़ा आ गया, तो मैं बहुत खुश हाँ। जे तुसीं भी सही सलाह लेना चाਹੁੰਦੇ हो तो प्रोएक्टिव इमीग्रेशन को एक बार जरूर विजिट करो।